हेलो फ्रेंड, नमस्कार। स्वागत है आपका आज हमारे चैनल में। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं जीडेक्स सिरप, जिसमें कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोफेनामिन पाया जाता है। बात करें इसके इस्तेमाल की तो ये सूखी खांसी, खुशक खांसी एवं गले में खरांश, नाक से पानी का निकलना, आँख से पानी का आना जैसी समस्याओं में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको इस प्रकार की कोई समस्या है तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे 190 रुपये मार्केट से आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। बाकी अपनी डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस्तेमाल करें।